हेलो मिस काजल जी, आपका फ़ोन आया है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। मिस काजल जी, प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। आपका फ़ोन के घंटी बहुत ही देर से बज रहा है काजल जी, प्लीज़ थोड़ा सा समय निकाल के अपना फ़ोन उठाइए। काजल जी प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है काजल जी, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाइए। मिस काजल जी प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। किसी को आपसे जरूरी बात करना है काजल जी, प्लीज़ किसी को मजबूरी समझिए, अपना फ़ोन उठाइए। काजल जी प्लीज़ पिकअप द फ़ोन, प्लीज़ पिकअप द फ़ोन।